अरे बाप रे दोस्तों, यह लड़का नदी के किनारे बहुत ही गहरी नींद में सो रहा होता है और इसके हाथ गलती से मछली के बिल के पास चला जाता है। तभी उनमें से मछलियां निकलती हैं और लड़के की हाथों को अपना शिकार समझकर खाने लगती हैं। तभी अचानक लड़के की नींद खुलती है तो लड़का काफी डर जाता है और मछली को पकड़ने के लिए अपनी हाथों में बंसी को लगाकर उसमें मुर्गे की कलेजा फंसा देता है और मछली की बिल में डाल देता है। क्या दोस्तों, ये मछली फंसाएगा कि नहीं, उसे देखने से पहले बेटा मुझे इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। इस वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब करके 5 लोगों को शेयर कर कमेंट में मेरा नाम जरूर लिखना। और अंत में देखो दोस्तों, कितनी बड़ी मछली को फंसा लेता है।